इधर से नहीं लगेगा भाई ये। नहीं जाएगा दोस्त। भाई इधर टूट जाएगा ये। नहीं टूटेगा। टेंशन तो हो जाती है भाई हमें। वो है, वो क्या बोलते हैं, पाइप है उसकी। हाँ, नहीं टूटेगी। नहीं टूटेगी। थोड़ा सा डाले। बस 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 हो गया। हो गया। बस यही सेट कर दे इसको। छोड़ना ना गिरे। ब्रेक पैड खोलने पड़ते हैं शायद पहले। यार भाई ब्रेक पैड खोल ले पहले। नहीं जरूरत पड़ेगी खोलने की। पहले ब्रेक पैड खोलेंगे तब तो निकलेगा वो, ऐसे थोड़ी निकल जाएगा वो। किया है पहले चेंज डोमिनार का, बड़ी बाइक का किया है पहले चेंज। लग नहीं रहा यार मुझे। जब तुमने वो भी नहीं खोला तो मैं ऐसे निकालने लग गया यार। कौन सा? वो ब्रेक पैड वाला। ब्लॉग भी बनाते हैं? हाँ यार वीडियो बनाते हैं। क्या नाम? नेवर सेटल। हाँ भैया वीडियो बन रही है आपकी। कितने का आता है जो? ये महंगा यार, 30,000 का है ये। मेमोरी कितना रहता है? अपना डालना पड़ता है मेमोरी को। नंबर बोलो, मैं लिंक भेजता हूँ आपको। 961322 एक मिनट। 961322 अच्छा यही के आदर शॉप ना। लखनऊ में भी गया था मैं अभी। फर्स्ट टाइम आया सर? हाँ असम, नॉर्थ ईस्ट और इधर वेस्ट बंगाल घुमा, यूपी घुमा, बिहार घुमा। तो ड्राइवर तो है ही 7,200। खत्म हो गया था ना ये टायर तो बिल्कुल ही। लेकिन चल ये टायर में जाते तो फंस जाते। हाँ तभी मैंने सोच लिया था कि भाई चेंज कराना है मुझे गुवाहाटी में।
पहाड़ी जगह है ना। हाँ, थोड़ा दिन पहले जाने थे तो स्नो भी गिर रहा था, चैन लगाना पड़ा। चैन लगाना पड़ता है। अभी तुम वीडियो देखना, इसमें वहाँ गया था उत्तराखंड, जहाँ सबसे ज़्यादा वो होती है, वहाँ देखना। कब निकलिएगा? सुबह मॉर्निंग। हाँ, अकेले? अकेले घूमते कैसा लगता है? अच्छा लगता है अकेले। अकेले में ये रहता है ना यार, जहाँ मन करता है बंदा वहाँ ठहरता है। जैसे अभी मेरे को शिलोंग में कम में हो जाता है ना अकेले रहने? है, अकेले रहने कम खर्चा में हो जाता है। कम तो नहीं होता यार, ज़्यादा ही देना पड़ता है अकेले में। जैसे कहीं रहूँगा तो कम से कम 500 रुपये तो है। एक दिन का मेरा खर्चा है 1000-1500 रुपये तो है, पेट्रोल, बाइक। ऐसे कहाँ में ऑफिस आपका? गुड़गांव में। कभी गुड़गांव आना हुआ तो भाई कांटेक्ट करना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दिल्ली गुड़गांव में। टायर डल गया हमारी गाड़ी में। सही लग रही है ना ब्रेक वगैरह, बस अच्छे से फिट कर देना यार। बढ़िया से फिट हो गया ना ये एकदम। चलो ठीक है, थैंक यू भैया। हमारी वीडियो बना लेते हैं हम। भाई से हमने ये टायर डलवाया है MRF का, भाई ने फिटिंग भी कर दिया है। चलाने से तो हो जाएगा। भैया चला के टेस्ट करेंगे। थैंक यू भैया। चल रहा है अभी भी, ये बंद नहीं हुआ, चल रहा है। चलो भाई, थैंक यू है। ओके भाई, ओके भैया, थैंक यू यार। ये मेरा हेलमेट देना। ओके भैया, थैंक यू यार। आइएगा। हाँ हाँ जरूर आएंगे यार, टायर ही चेंज कराने हैं। मिलते हैं भाई। मैं लोकेशन लगा लेता हूँ। तो यहाँ पे यार मैं अपने टायर चेंज कराने जा रहा हूँ। टायर बिल्कुल ही ख़त्म हो गया मेरी बाइक का, बिल्कुल ही ख़त्म हो गया, लेकिन अच्छा चल गया है। भैया हमारे टायर चेंज कर दो भैया, 4 टायर चेंज फिर।
स्टैंड नहीं है इसका, दूसरे वाला बड़ा स्टैंड लगेगा इसमें। शॉप है, वहाँ से मैंने टायर परचेज़ किया है। ये टायर है और अराउंड 250 मैंने लिए हैं। पकड़नी पड़ेगी गाड़ी? हाँ जी, नहीं दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। हाँ हाँ, भैया कहाँ रख रहे हो आप इसको? ये टूट जाएगा, यहाँ मत रखो। अरे नहीं टूटेगा ना, चौड़ा है ना, पतला तो थोड़ी भी टूट जाएगा। यहाँ तो यहाँ रखोगे तो हो जाएगा। उसमें नहीं ना रखा हो। अच्छा, ये प्लास्टिक है? अरे ये तो हमको मालूम है प्लास्टिक है, तो टूट जाएगा वो लगाने से। हाँ, तो हमको चक्का जब तक नहीं उठेगा हम खोलूंगा कैसे? नहीं खुलेगा, तब तक तो नहीं खुलेगा। तो आपने गाड़ी का चेंज नहीं किया क्या? ऐसी गाड़ी का कभी ऐसी गाड़ी का नहीं चेंज किया आपने? हम लोग इसमें सिस्टम थोड़ा अलग है। हम लोग तो KTM का कितना चेंज किया है। हाँ, कौन ऐसा बाइक का जो हम लोग टैग नहीं लगाया। तो फिर KTM जैसे ही है ये बाइक भी? ओवर है पूरा लगा, वहाँ में KTM में इस जगह में खाली रहता लगा। अच्छा।